जय श्री महाकाल। तो आज मुझे एक पार्सल रिसीव हुआ था जो कि 218 का है। तो चलो उसकी क्वालिटी देखते हैं। तो सबसे पहले हमारे ये एक स्केच पेपर बुक है। इसे ओपन करने के बाद इसकी क्वालिटी चेक करते हैं। तो मुझे इसकी क्वालिटी तो बस ठीक ठीक लगी क्योंकि 218 रुपये का है, तो इसकी क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए थे, बट ठीक ठीक है क्वालिटी। और पेंसिल भी इसी के साथ है। 218 में मेरे ये दोनों पार्सल हैं। इसमें कई सारी शेड्स के पेंसिल हैं, जैसे 2B 3B 4B, ऐसे कई सारे पेंसिल हैं। इन पेंसिल की क्वालिटी चेक करने के लिए हम अच्छे से शेड करके देखेंगे। तो शेड करने के बाद क्वालिटी तो ओके ओके निकली। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। बाय बाय।